कल पीलीबंगा में जो धरती फटने का एक वीडियो वायरल हुआ था उसका सच देखिए। यहाँ एक कोई भूमिगत कुआं बना हुआ था जो सड़क के नीचे था और जो सड़क विभाग है पीडब्ल्यूडी है उन्होंने उस कुएं को पूरा बंद करने के बजाय उसके ऊपर सड़क बना दी थी। देखो पानी कैसे जा रहा है। कई लोग जो आने वाले थे उन्होंने यही कहा था कि धरती फट गई है और पानी है वो नीचे जा रहा है। धरती नहीं फटी थी, पानी है वो उस कुएं में जा रहा था। आज दूसरे दिन जैसे ही पता चला तो लोगों ने उस जगह पर जाके मौका मुआयना किया तो पानी है उस कुएं में जा चुका था और पानी पूर्ण बरसात का धरती में जाना शुरू।